यूपी में फेंसिडिल और कोडीन मिले कफ सिरप की तस्करी में लंबे समय से शामिल आलोक सिंह भी विदेश भागने की फिराक में था। उसके खिलाफ सोमवार को ही लुकआउट नोटिस जारी हुआ था और अगले दिन एसटीएफ ने उसे धर दबोचा। इससे पहले 27 नवंबर को शुभम के करीबी अमित टाटा को पुलिस ने लखनऊ से अरेस्ट किया था। रविवार को यूपी की सोनभद्र पुलिस ने कफ सिरप तस्करी के मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल के पिता भोला जायसवाल को कोलकाता एयरपोर्ट से गिरफ्तार किया था। बताया जा रहा है कि भोला दुबई भागने की फिराक में था। भोला पर आरोप है कि उसने रांची के शैली ट्रेडर्स के जरिए बड़े पैमाने पर कफ सिरप की नकली बिलिंग कर अलग अलग जिलों में अवैध रूप से डिस्ट्रीब्यूशन किया।